हे व्हाट्सअप, दिस इज ग्रीन बॉल गेम्स है। ग्रीन बॉल गेम्स के चैनल एक बार फिर से मोस्ट वेलकम है। और ज़्यादा कुछ टाइम वेस्ट ना करते हुए हम लोग डायरेक्ट बात करते हैं। यहाँ पर है ये आपका क्रूशियल का P1 NVMe SSD। पता नहीं दिख पा रहा कि नहीं, लेकिन दिख जाएगा। तो चलिए आज इसका अनबॉक्सिंग करते हैं और इसको टेस्ट करके देखते हैं कि कैसा चलता है। और इसका अनबॉक्सिंग बहुत ही ईजी है और कुछ इसके अंदर मिलता नहीं है आपको। अरे आने से पहले गिर गया। ये बॉक्स मिलता है और इसमें भी ये 5 साल का वारंटी के साथ आ रहा है। ठीक है, 5 साल बहुत होता है भाई। और ये मैनुअल आता है जो कि यूज़लेस है, बस इसमें लिंक दिया हुआ आपको हर अलग लैंग्वेज में कि आप वहाँ पर से जा कर के इसको इंस्टॉलेशन का मेथड देख सकते हैं। लेकिन भाई मेरा वीडियो देखने के बाद आपको इसका भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा, मैं वो बता दूँगा। अब मेन चीज़ पे आते हैं। ये रहा हम लोग का NVMe स्लॉट। ये देख रहे हो कितना छोटा है। और स्केल नहीं है, पेन दिखाता हूँ भाई। ये रैम जो होता है ना, लैपटॉप का रैम उस टाइप का आता है। देखो साइज़ देख लो, ठीक है। ये इतना छोटा आता है, ठीक है। और बैक साइड से कुछ इस तरीके का दिख रहा है और फ्रंट से कुछ नहीं रहता है। और इसको लगाना भी इजी है। तो चलिए मैं लगाता हूँ। तो सबसे पहले सिस्टम को करना होगा टर्न ऑफ। और मैं आपको सारा प्रोसेस बताता हूँ आज की C ड्राइव से लेकर के पूरा कैसे इस पर काम करना है। तो मैं सिस्टम को बंद कर दिया हूँ। इसमें पूरी तरीके से लाइट को कट कर देता हूँ मैं। 1 मिनट। ये इसमें पूरा लाइट कट गया, लेकिन इसके साथ एक डेमेरिट ये है भाई। एक डेमेरिट इसके साथ ये मुझे लगा कि इसके साथ स्क्रू आपको नहीं मिलता, लेकिन मेरे मदरबोर्ड में था NVMe वाला स्क्रू दिया हुआ 2 ही है। तो यार भुला मत देना, अगर मदरबोर्ड में हो तो थोड़ा सा अच्छे से रखना भाई, है ना। तो चलिए भाई, इसको लगाने के लिए सबसे पहले इसको ओपन कर लेंगे। तो ये ओपन होने के बाद कुछ इस तरीके दिख रहा है। प्लस इसका जो ये स्लॉट है, इस पर हाथ नहीं रखना है। साइड से यहाँ पर ये बना हुआ भी है, साइड से ऐसे उठाना है, ठीक है। ये भी चीज़ का ध्यान रखिएगा। कभी हो सकता है स्टैटिक करंट आपके अंदर हो तो मे भी कुछ प्रॉब्लम हो सकता है। तो इस बात का यहाँ पर ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर मेरे पास 2 स्लॉट है। एक फर्स्ट स्लॉट ऊपर है, एक सेकंड स्लॉट इसके नीचे है, ठीक है। तो मैं ऊपर वाला में इग्नोर इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि ये जब रन होगा, ठीक है, तो इसमें का हीट वहाँ पर जाएगा। ये हीट हर तरफ स्प्रेड करेगा। तो मैं चाहता हूँ कि इसके नीचे वाला जो स्लॉट है मैं वहाँ लगा दूँ। कोशिश करता हूँ आपको दिखाने का। तो सॉरी भाई, वहाँ पर स्टैंड में मैं नहीं रख पा रहा हूँ, तो हो सकता है कि मेरा हाथ से बहुत हिलेगा। देखिए पहला स्लॉट आपका एक यहाँ पर दिख रहा है, 1 मिनट। और उसके साथ 3 स्क्रू का ये आपका स्लॉट दिख रहा है। जितना लंबा हो या छोटा हो उस टाइप से सेट कर सकते हैं। और यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है। तो मैं यहाँ नीचे वाला में इसी के लिए लगाना चाह रहा हूँ कि यहाँ से हीट का प्रॉब्लम क्या, कि ये देखिए एकदम बगल में है, ये हीट करेगा ही करेगा। तो मैं लगाता हूँ इस साइड में। सिंपल इसको इस टाइप से पकड़िए। ये देखो भाई, इस टाइप से फिक्स हो गया ये। और इसका स्क्रू सिंपल यहाँ पर लग जाएगा। स्क्रू लगाता हूँ। तो रिकॉर्ड करते के साथ साथ यार दोनों करना बहुत मुश्किल है। तो बस इसको वहाँ पर स्क्रू से टाइट कर देना है। ये देखिए कुछ इसको इस टाइप से टाइट कर देना है, ठीक है। सिंपल, ज़्यादा टाइट नहीं करना है, ये बात का ध्यान दीजिएगा, ठीक है। बस सिंपल इसको इस तरह से टाइट कर देना है। और मदरबोर्ड के साथ ये स्क्रू मिलता है भाई, इसको एकदम संभाल कर रखना। अगर ये स्क्रू नहीं रहता ना तो प्रॉब्लम हो जाता है उसका। ये दूसरी तरफ लगाने का दिया हुआ है, ठीक है। तो जैसे ही आपका सिस्टम बूट करेगा, तो फ़िलहाल तो कुछ नहीं हो रहा था, लेकिन आप जैसे ही थोड़े टाइम के बाद यहाँ पर आ जाएगा ये ऑप्शन इनिशियल डिस्क। मैं थोड़ा सा जूम करता हूँ, हो सकता है आप देख पा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं चूज़ करूँगा MBR, ओके, ठीक है। अब यहाँ पर ये है कंट्रोल मैनेजर। राइट क्लिक करके आप यहाँ मैनेज में जा करके आप यहाँ से डिस्क मैनेजमेंट में जा सकते हैं। यहाँ पर देख रहे हैं अनलोकेटेड, ठीक है। राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पर न्यू करेंगे, आप यहाँ पर ड्राइव बना सकते हैं, ठीक है। तो जितना आपको ज़रूरत है। तो 1 मिनट, मैं अपना C ड्राइव को एक बार चेक करता हूँ। मेरा प्रीवियस C ड्राइव है 200 GB का, ठीक है। तो 200 GB इतना यूज़ नहीं होता है। तो मैं सोच रहा हूँ कि 150 GB का बना दिया जाए। 1 मिनट, कितना यूज़ हो रहा है तो इसके ऊपर आप अपना देख लीजिए कितना अभी यूज़ है। मेरा 62.1 GB। तो मे भी 150 GB इनफ होगा, ठीक है। 1 मिनट, ये नहीं आ रहा यहाँ पर। ये 150 GB इनफ होगा, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा यहाँ पर कैलकुलेट करके मैं थोड़ा सा वीडियो करता हूँ पॉज। और कैसे करना वो भी देख लो यार। यहाँ पर देखो, ठीक है, अनलोकेट है। यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पर न्यू सिंपल वॉल्यूम जो आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पर ये फर्स्ट का ऑप्शन पूछ रहा है कि कितना साइज़ का देना है, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपल कैलकुलेटर को ओपन करेंगे, यहाँ पर अपना सिस्टम का ये ड्राइव बनाने के लिए, ठीक है।
सिंपल क्या करना है, राइट क्लिक करके न्यू ड्राइव बनाएंगे, नेक्स्ट जाएंगे, यहाँ पर ये पुट करना है, ठीक है। पूरा मत डालिए नहीं तो पूरा का पूरा ही आ जाएगा। ये हो गया 1024 × 150, ठीक है। यहाँ पर 153600, ठीक है। तो यहाँ पर ये 153600 ना डाल करके मैं आपको बता रहा हूँ क्या डालना है, 09 करके देखते हैं पूरा 1.5 GB बनता है कि नहीं बनता है, ठीक है। NTFS वॉल्यूम SYS कर देंगे जिससे मैं पहचान सकूँ कि इसको C ड्राइव बनाना है। यहाँ 150 GB आ गया है। अब C ड्राइव में एक बार चेक करते हैं, यहाँ पर 149, ठीक है, फ्री ऑफ 150 GB देख रहे हैं आप। तो इसी टाइप से सेकंड वाला को भी क्रिएट कर लेते हैं हम लोग। राइट क्लिक करेंगे, न्यू, और इसको एज इट इज़ जितना है उतना ही रहेंगे। इसका टाइप कुछ भी कर सकते हैं। फिनिश हो गया, ठीक है। फिर से C ड्राइव में जा कर के आप चेक कर सकते हो। देखिए दोनों आराम से आ गया, 150 GB, 315 GB का पूरा ये आ गया। तो कुछ नहीं करना पड़ता, इजी सिंपल यहाँ पर आ जाएगा आपका। और यहाँ पर मेरे पास है क्रिस्टल डिस्क मार्क, ठीक है। इसको मैं काट देता हूँ, इसका हम लोग का काम हो गया है। ये है क्रिस्टल डिस्क मार्क, ठीक है। और मैं यहाँ से ये 0 वाला जो है मेरा जो जी बोले तो ये वाला ड्राइव, तो चलिए इसको बेंचमार्क करके देखते हैं कि कितना स्कोर आता है, ठीक है। अब थोड़ा टाइम लगेगा, रुकते हैं थोड़ा सा। और जैसा कि भाई स्पीड देखो, रीड स्पीड देख लो, 1 GB का ऊपर चला गया, 1930 पहला बार में। और बाकी थोड़ा सा वेट करते क्या होता है। और मैंने इससे पहले SSD को टेस्ट किया था, वो वीडियो जाकर देख लो यार, आई बटन पे दे देता हूँ या तो लिंक डिस्क्रिप्शन के नीचे मिल जाएगा तुमको, उस पर देख लो। वो 4 to 500 तक ही पहुँच पाता, लेकिन इसका स्पीड देख लो भाई 1931। तो भाई देखो, लोडिंग जहाँ तक का बात करते हैं लोडिंग का, ठीक है। लोडिंग में उतना फ़र्क नहीं पड़ता, सिर्फ आपको 4 से 5 मिलीसेकंड का दोनों में लोडिंग का फ़र्क पड़ेगा, उससे ज़्यादा घंटा फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो देख लो जैसा तुमको सहूलियत चाहिए, क्योंकि मेरा मदरबोर्ड NVMe सपोर्ट करता है और रेट मुझे बहुत अच्छा मिल रहा था क्रूशियल की तरफ से, तो मैंने वो ले लिया, बाय कर लिया, ठीक है। तो तुम अपना सहूलियत देख लो कि तुमको कौन सा चाहिए, और उस पर भी जा सकते हो आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन अभी यार SSD का बहुत ज़्यादा रेट ज़्यादा हाई है, तो क्रूशियल पे देखो, क्योंकि ये मैक्सिको से आता है और मैक्सिको में ही इसका दिखा रहा है असेंबल इन मैक्सिको, तो हो सकता है उधर से इधर कोरोना वायरस ना आ रहा हो भाई, ठीक है। तो मे भी ज़्यादा स्टॉक उसका अवेलेबल है और रेट भी सही है। और बाकी ये WD का बहुत महंगा हो गया, पता नहीं क्यों, क्योंकि वो भी उधर का ही है। तो यहाँ पर ये देखो 3rd और ये 4th भी आ जाने दो। और जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसका राइट स्पीड है राइट स्पीड हो गया यार 962.0, तो ये भी बहुत बुरा नहीं है, समझ रहे हो। NVMe यार इतना तो होना चाहिए कि अब मैं तुम्हें अंतर बताता हूँ, ठीक है, बात ध्यान से सुनो। अब मैं तुम्हें अंतर बताता हूँ कि NVMe और SSD SATA M.2 में क्या फ़र्क है ना, कि SSD जो होता है बस उसी का फॉर्म फैक्टर में चेंजेस है, ठीक है, बात बाकी वही है घुमा फिरा के। लेकिन NVMe क्या है ना, ये लिमिट से ज़्यादा बूस्ट करता है, क्योंकि SATA का मैक्सिमम 6 GB का ही है लिमिट, ठीक है। लेकिन 6 GB बोलता पता नहीं यार, जोड़ घटाओ गुना भाग क्या क्या करके, ठीक है। तो वो ज़्यादा लिमिट पुश नहीं कर पाता है 500 to 600 पे, ठीक है। लेकिन इसका तुम्हारे सामने रिज़ल्ट है। अगर कुछ थोड़ा सा और लगा करके कुछ ऐसा स्पीड चाहिए, अगर तुम्हारा मदरबोर्ड सपोर्ट करता है, तो यार मेरे तरफ से है कि तुम ले सकते हो, इसको बेस्ट है। और बाकी लिंक डिस्क्रिप्शन के नीचे है यार, जा करके वहाँ पर चेक करो कि इसका प्राइस क्या चल रहा है। मैं अब प्राइस बताना छोड़ दिया हूँ अपने ऑनलाइन पे यार, लिंक मैंने दे दिया है, जा करके चेक कर लो, समझ में आए तो लो, ना समझ में आए तो मत लो। अब सोच रहे हैं यार कि इसके बाद नेक्स्ट में वीडियो इसी के साथ साथ अगर बन जाता तो ठीक है, नहीं तो फिर यहाँ तक ही इसको एंड करते हैं। नेक्स्ट वीडियो अगर बनता है या इसी पे अगर बन जाता है, ठीक है, तो मैं उस पर दिखाऊंगा कि कैसे C ड्राइव को माइग्रेट करके, जैसे कि ये देखो भाई, ये है C ड्राइव को माइग्रेट करके हमको इसके अंदर घुसेड़ना है, ठीक है। ये कहाँ अंदाजी जगह ले लिया, और टेम्प्रोरी में ये खाली था तो यहाँ पर ये जगह ले लिया, ठीक है। इसको इस पर कैसे लेके जाना और इसको कैसे डिस्ट्रॉय करना है, ठीक है। तो थोड़ा उसमें हमको टाइम देना पड़ेगा और टाइम का बहुत ज़्यादा कमी है। तो ये देखो यार, बेंचमार्क यहाँ पर डन हो चुका है लगभग, ठीक है।
ये देखो ये देखो देखो ये आ गया, ठीक है। अब तुम अगर बोलोगे हार्ड डिस्क का दिखा दूँ मैं, तो हार्ड डिस्क का भी दिखा देता हूँ तुमको, सी ड्राइव का ही दिखा देते हैं। तो इसको ऑल करते हैं और वीडियो करते हैं पाउस की, टाइम थोड़ा सा बच जाए आपका भी और मेरा भी एडिटिंग में टाइम बच जाए। तो भाई ज़्यादा यहाँ पर टाइम वेस्ट नहीं करता। ये देखो हार्ड डिस्क, ठीक है। ये मेरा ब्लैक एडिशन है, WD ब्लैक एडिशन, समझ में आया रहा, ब्लैक एडिशन मतलब ज़बरदस्त तगड़ा उसको हार्ड डिस्क बोलते हैं मैकेनिकल, ठीक है ना। WD की तरफ से आता ब्लैक, मतलब हाई लेवल का। यहाँ पर इसका स्पीड को देख लो यार, 1 पॉइंट इतना पे चला गया सेकंड पे। और फर्स्ट वाला 158 इसका मैक्सिमम रीड है। राइट का छोड़ो, अभी छोड़ दो, समझ में उसको छोड़ दो तुम, राइट का क्या है, ठीक है। बस अंदाज लगाने के लिए यही काफ़ी है, ठीक है। तो दोनों का यार बेंचमार्क मैंने तुम्हें दिखा दिया है, तो बस समझ जाओ। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, वीडियो अच्छा नहीं लगे तो डिसलाइक करोगे। कुछ सवाल है तो कमेंट करो यार, और थोड़ा सा शेयर करो, थोड़ा सा केयर करो। और मन करे तो सब्सक्राइब करना, मन ना करे तो सब्सक्राइब ना करना, ये आपके ऊपर है। सब्सक्राइब के लिए कोई ज़बरदस्ती नहीं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय भाई लोग।